In the previous class, we had started with a new topic, that is undamped free vibrations of single degree of freedom systems. So we had discussed that first we will be starting with the simplest of systems, in which we will consider no damping. The vibrations will be free. That means after you trigger the vibrations, there will be no external influence acting on it. And to start with, we will be taking single degrees of freedom only. So generally, we will be treating problems consisting of single masses. And this is the first problem that we had started with. A spring with a mass vertically suspended on it. And you know that if you stretch the mass a little bit downwards and you release it, then the mass and the spring will start oscillating in the vertical direction up and down. We had also learned that the differential equation of motion for any vibrating object can be developed by any one of these three methods: Newton's law, D'Alembert's law, and energy method. And it is mandatory for all of you to learn and understand all these three methods, and you should be able to solve problems if the question setter specifically asks you to find the natural frequency of oscillations or vibrations using any one of these techniques. So starting with Newton's second law, we had understood what Newton's second law says in the first place. So Newton's second law basically says that mass into acceleration will be equal to the sum of all external forces acting on the body. External forces are required. Similarly, Newton's second law can be stated for rotation also. This is for linear motion. This equation of Newton's second law is for linear motion. Can anybody among you give me the statement of same Newton's second law, but for rotational motion? Pure rotation is taking place and a mass is rotating. How will Newton's second law be applicable in that case? What is the general equation? Anybody? Koi bata sakta hai? So tau equals to I into alpha. Very good. Jis tarah se mass aati hai, as soon as you get a problem of rotation, all you have to do is, instead of mass, you have to use moment of inertia. Instead of linear acceleration, you have to use angular acceleration. So the product of mass into acceleration will be replaced by the product of moment of inertia and angular acceleration. The unit of mass, as everybody knows, is kilograms. The unit of acceleration, as everybody knows, is meter per second square. And on the right side, when you are adding all the external forces, the unit of force is obviously newtons. Now, what happens in rotary motion? Mass is replaced with moment of inertia. The unit of moment of inertia is kilogram meter square. Angular acceleration has a unit of radian per second square. And this is equated with the sum of external torques acting on the body. By tau, I'm representing torques or moments acting on the body. So what you have to do in the case of a rotational object is you have to find out what are the rotational moments acting on the object, and then you have to add them up. What is the unit of torque or moment? Torque ya moment ki unit kya hoti hai, koi bata sakta hai kya? Newton meter. Newton into meter ya fir seedhe seedhe Newton meter. Theek hai?
सो व्हेन वी आर ट्राइंग टू फाइंड द वैल्यू ऑफ नेचुरल फ्रीक्वेंसी, जो कि मैंने पिछली क्लास में समझाया था, कुड बी ओमेगा एन इफ यू आर सिंपली फाइंडिंग इन रेडियंस पर सेकेंड, इसको भी नेचुरल फ्रीक्वेंसी बोल सकते हैं अपन. और अदरवाइज इफ यू आर स्पेसिफिकली लुकिंग फॉर द वैल्यू ऑफ नेचुरल फ्रीक्वेंसी इन हर्ट्स, देन यू विल बी फाइंडिंग द वैल्यू ऑफ एफ सफिक्स एन विच इज इन हर्ट्स. और मैंने बताया था कि कई सारी किताब नेचुरल फ्रीक्वेंसी निकालने के नाम पे ओमेगा एन निकाल करके बात खत्म कर देते हैं. उसका रीजन ये है कि ओमेगा एन एंड एफ एन आर सिंपली रिलेटेड बाय अ कांस्टेंट ऑफ 2 पाई. सो ओमेगा एन इज इक्वल टू 2 पाई ऑफ एफ एन. तो एफ एन निकाल के 2 पाई से मल्टीप्लाई ही करना है सिर्फ, तो ओमेगा एन मिल जाएगी. तो ओमेगा एन निकाल के रेडियन पर सेकेंड में कुछ लोग बोल देते हैं कि यही है नेचुरल फ्रीक्वेंसी, बस बात खत्म करो. So they stop the topic here itself. Anyway, Newton's law, अगर आप कहीं भी apply करें तो आपको सबसे पहले यह देखना है कि आपका system linear motion कर रहा है कि rotary motion कर रहा है. अगर linear motion कर रहा है तो Newton's का law इस तरीके से लगेगा, m into a equal to summation f. अगर वो rotary motion कर रहा है और उसके अंदर displacement का variable theta है, तो आपकी Newton's की equation जो है वो बनेगी I into alpha equal to sum of external moments. तो ये दोनों अपन एक बार लगाना सीखते हैं दो एग्जाम्पल लेकर के. आज अपना टारगेट इतना ही सिंपल रखते हैं, टू लर्न हाउ टू अप्लाई Newton's सेकेंड लॉ टू फाइंड द नेचुरल फ्रीक्वेंसी ऑफ ऑसिलेटिंग बॉडीज, अप्लाइंग द लीनियर मोशन इक्वेशन एंड रोटेशनल मोशन इक्वेशन वेर एवर एप्लीकेबल. So, starting with the first example, mass and spring. अब इसमें बताओ linear वाला Newton's law लगेगा या rotational वाला Newton's law लगेगा? Linear. इसमें linear वाला लगेगा क्योंकि सीधी सी बात है, vertical displacement है mass का और कुछ rotation नहीं है. So, let us take the variable y to represent displacement. Displacement का variable पहले choose कर लेना. अगर ये horizontal motion कर रहा होता तो डिस्प्लेसमेंट का वेरिएबल एक्स हो जाता, ठीक है? तो अपन बोल रहे हैं कि वाई इसका डिस्प्लेसमेंट का वेरिएबल है. नेक्स्ट स्टेप इन फाइंडिंग ओमेगा एन इज टू कंसीडर एनी रैंडम लोकेशन ऑफ द ऑब्जेक्ट व्हाइल ऑसिलेटिंग. तो आपको जब ये ऑसिलेट कर रहा हो तो उसके ऑसिलेशन के दौरान इसकी एक फोटो खींच लेनी है, और कभी भी खींच लेनी है. मतलब इसका कोई नियम नहीं है कि कब खींचनी है, ये कहां हो तब खींचनी है फोटो, ऐसा कुछ नहीं है. व्हाइल इट इज ऑसिलेटिंग यू जस्ट सिंपली गो एंड टेक अ स्नैपशॉट, और उस स्नैपशॉट के दौरान हो सकता है ये मास जो है ये अपनी मीन पोजीशन से नीचे हो. हो सकता है ऑसिलेट करते टाइम आपने जब फोटो खींची तो ये मास अपनी मीन पोजिशन से ऊपर हो, और ये भी हो सकता है कि ये अपनी मीन पोजिशन पे भी हो. इट कुड बी एनीवेयर, ठीक है? तो रैंडम पोजीशन अपन जनरली ऐसी लेते हैं कि भाई मीन पोजीशन से थोड़ी सी हटी हुई दिखे, ये या तो ऊपर चलती हुई दिखे या नीचे को जाती हुई दिखे, कुछ ऐसी पोजीशन पे इसकी फोटो खींचते हैं अपन. तो अपन ने एक रैंडमली फोटो खींची एंड दिस इज द फोटोग्राफ दैट यू ऑब्टेंड. तो ये पार्ट अपन कल पढ़ चुके थे, रैंडम फोटोग्राफी ऑफ, रैंडम फोटोग्राफी ना बोलो रैंडम पोजीशन कह लेना ज्यादा सही है, ठीक है? फोटोग्राफी वगैरह आप अपने पेपर में मत लिख के आना, क्योंकि हो सकता है पेपर चेक करने वाला बोले पता नहीं इसको किसने पढ़ा दिया. वी हैव टू टेक अ रैंडम पोजीशन. तो आपने रैंडम पोजीशन ले ली, आपका स्प्रिंग जो है y प्लस डेल्टा डिस्टेंस से खिंचा हुआ है इस दौरान, ठीक है? स्टेप नंबर 1, टेक अ रैंडम पोजीशन, कंप्लीटेड. स्टेप नंबर 2, मेक द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ द मास and indicate all the forces externally acting on the body. यानि कि free body diagram जो आपकी random position पे mass है उसके लिए बनाएं, और free body diagram की definition ही ये होती है, you indicate all the external forces acting on the mass. ठीक है? तो अब आप सब लोग इस position को देखें, ये आपके random position थी, और ये जो position है please mind it, sorry ये नहीं, ये जो पोजीशन है दिस इज द मीन पोजीशन, ठीक है? ये देखो ये मीन पोजीशन है. इस मीन पोजीशन पे आपकी मास ना तो ऊपर जा रही थी ना नीचे आ रही थी, ये सिर्फ चुपचाप से यहाँ पे आइडल कंडीशन में बैठी थी. सो दैट इज व्हाई वी कॉल इट एज इक्विलिब्रियम मीन पोजीशन, एंड द ऑसिलेशंस ऑफ द ऑब्जेक्ट एक्चुअली हैपन अबाउट द मीन पोजीशन.
यानी कि इस मीन पोजीशन से इक्वल डिस्टेंस मास ऊपर जाएगा और उतना ही इक्वल डिस्टेंस मास नीचे भी आएगा, और इस डिस्टेंस के बीच में ये मास आपको ऑसिलेट करता हुआ नजर आएगा। ना तो इस ये जो दो स्टॉपर्स लगा रखे मैंने यहां पे और यहां पे, मास आपको कभी भी इन दोनों लिमिट्स से ऊपर या नीचे जाता हुआ नहीं दिखेगा। किसी भी टाइम पे आप इसकी फोटो खींचने की कोशिश करोगे तो मीन पोजीशन से इक्वल डिस्टेंस ऊपर और इक्वल डिस्टेंस नीचे का ये जो टोटल गैप है इसके अंदर अंदर आपको मास कहीं ना कहीं मिलेगा, ठीक है। और इसकी मीन पोजीशन ये है। तो आपने जो अभी फोटो खींची थी तो आपका मास यहां पे था, एंड लेट अस से that y distance below the mean is the position at which you took the photograph or you took the random position. Now, spring kitna khich gaya hai? Dekho, agar spring bilkul nahi khicha hota, tab to spring is position pe hota. Dekho, sabse left position pe. Even at the equilibrium position, spring thoda sa khicha hua hai. Kitna khicha hua hai? Delta se khicha hua hai. Theek hai? To equilibrium position mein kaun-kaun si forces mass pe act kar rahi hai? एक तो ऊपर को एक्ट कर रही है के इंटू डेल्टा, ये समझ सकते हैं क्या? के इंटू डेल्टा क्या चीज है? व्हाट इज के इंटू डेल्टा? देखिए भाई, अगर आपको कोई कहे कि मेरे पास एक स्प्रिंग है जिसका कि स्प्रिंग कांस्टेंट के है, ठीक है, फिर उसके बाद मैंने इस स्प्रिंग के ऊपर एक मास को लटका करके सिर्फ छोड़ दिया है, तो ये स्प्रिंग जो है थोड़ी सी खिंच गई है, लेट अस से डेल्टा पोजीशन तक नीचे को खिंच गई है, ठीक है। अब मैं ये जानना चाहता हूं कि चूंकि स्प्रिंग खिंच चुकी है तो इसका मतलब है कि स्प्रिंग जो है इस मास को ऊपर की तरफ खींच रहा होगा कंटिन्यूअसली, और ग्रेविटी जो है मास को नीचे की तरफ खींच रही होगी, और इन दोनों फोर्सेस के चलते ये मास अभी इक्विलिब्रियम में है, ठीक है। तो K into delta जो है, this is called as spring force. The product of displacement of the spring, which is delta, multiplied by the spring constant of the spring, which is K, always gives you the value of the force developed in the spring. So you can eventually say कि अगर मैं इक्विलिब्रियम पोजीशन में इस मास का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊं तो एक तो एक्सटर्नल फोर्स mg नीचे को एक्ट कर रही है और एक फोर्स स्प्रिंग जो है इस मास को ऊपर खींच रहा है। कितने बल से खींच रहा है उसके लिए सिर्फ यह देखना है कि स्प्रिंग कितनी खिंची हुई है, डेल्टा से खिंची हुई है तो स्प्रिंग का फोर्स हो गया के डेल्टा। सो द अपवर्ड फोर्स विथ विच द स्प्रिंग इज पुलिंग द मास इज के डेल्टा, और इस पोजिशन में आपने ये फ्री बॉडी डायग्राम बना दी। फ्री बॉडी डायग्राम क्या होती है? You don't draw the other objects involved in the system. आप अगर free body diagram of mass बना रहे हैं तो उसमें अकेला mass बनेगा, उसमें spring नहीं बनेगी, उसमें जमीन नहीं बनेगा, कुछ नहीं बनेगा, सिर्फ mass अकेला दिखेगा। That is why it is called as a free body diagram. The diagram of a specific object free of other entanglements or other components of the system. So we remove all the other components of the system and draw a free diagram of one single entity. In this case, it is the mass. And then in the free body diagram, you draw all the vector forces that are acting on the component of choice. The component of choice in this case is the mass. And you have to draw forces acting on the mass. Abhi agar aap mere se free body diagram of spring puchhe, स्प्रिंग ऐसे था, इस पे मास लटका रखा है आपने, तो फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ स्प्रिंग ऐसा बनेगा। अब देखो आप, के डेल्टा मैंने नीचे को बनाई है, ऐसा क्यों बनाया? क्योंकि स्प्रिंग पे कितनी फोर्स लग रही है वो के डेल्टा है, ठीक है। और जब मैं फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ मास एम बनाऊंगा तो के डेल्टा को मैंने ऊपर बनाया है क्योंकि ये मास पे लग रहा है, तो K डेल्टा की फोर्स स्प्रिंग पर तो नीचे को लग रही है और मास पे ऊपर को लग रही है। सो नाउ यू शुड बी एबल टू ड्रॉ अ फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ एन ऑब्जेक्ट बाय कीपिंग दिस इन माइंड दैट द फोर्सेस ड्रॉन इन द केस ऑफ एन एफबीडी और अ फ्री बॉडी डायग्राम आर ऑलवेज दोज फोर्सेस विच आर एक्टिंग ऑन द बॉडी एंड नेवर दोज फोर्सेस विच आर एनएक्टेड अपॉन बाय द बॉडी। यानी कि एम बॉडी जो है
वो खुद किसी दूसरे कंपोनेंट पे कितना बल लगा रही होगी वो कभी भी नहीं ड्रॉ किया जाता एम के फ्री बॉडी डायग्राम में। ये डिफरेंस क्लियर हो गया क्या? अगर मैं स्प्रिंग का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा तो स्प्रिंग पर कितनी फोर्स लग रही है वो बनाऊंगा, मास का फ्री बॉडी डायग्राम बनाऊंगा तो मास पर कितनी फोर्सेस बन रही है सिर्फ वो ड्रॉ करूंगा। ठीक है, सो ऑलवेज एक्सटर्नल फोर्सेस एक्टिंग ऑन द बॉडी आर कंसिडर्ड। इक्विलिब्रियम पोजिशन में मास का फ्री बॉडी डायग्राम ये है, ये आप लोग मान चुके होंगे आई होप। फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ योर सेम मास एट द इंस्टेंट व्हेन यू कैप्चर्ड इट्स फोटो, जब आपने इसकी फोटो खींची थी रैंडम पोजीशन पे, तो उस टाइम पे ये जो मास है ये मेन पोजीशन से वाई डिस्टेंस और नीचे था, तो टोटल स्प्रिंग कितनी खींची? डेल्टा प्लस वाई। तो अब स्प्रिंग फोर्स कितना होगा? के डेल्टा नहीं होगा, अब की बार स्प्रिंग फोर्स होगा के डेल्टा प्लस वाई, और ग्रेविटी एम जी खुद ही होगी, उसमें कोई ना तो कमी होगी ना ज्यादा होगा। ठीक है, बिकॉज इट द डिस्टेंस वाई इज वेरी लेस कंपेरेबल टू द रेडियस ऑफ द अर्थ, तो अपन ये मान रहे हैं कि स्मॉल जी की वैल्यू में कोई ज्यादा खास फर्क नहीं आएगा, सो एम जी इज स्टिल एम जी। ये फ्री बॉडी डायग्राम सबको समझ में आ गया क्या? यस सर आ गया। ठीक है, फ्री बॉडी डायग्राम एक बार बन जाए फिर उसके बाद फटाक से अपन न्यूटन का दूसरा सिद्धांत इस पे लगा देते हैं। सो माय फ्री बॉडी डायग्राम वाज मास इज हियर, अपवर्ड फोर्स इज के इनटू डेल्टा प्लस वाई एंड द डाउनवर्ड फोर्स इज एम जी। ठीक है, सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन सेज, अब आप सेकेंड लॉ ऑफ न्यूटन लगाएंगे, जो कि लीनियर मोशन के लिए कहता है कि मास इनटू एक्सेलरेशन जो है वो समेशन ऑफ ऑल फोर्सेस एक्टिंग ऑन द बॉडी के बराबर होगा। तो अब आपके पास कितनी फोर्सेस हैं ऐड करने के लिए? हाउ मेनी फोर्सेस डू यू हैव इन दिस प्रॉब्लम? टू फोर्सेस। ठीक है, और दूसरी प्रॉब्लम अब ये आती है, इन दोनों में से मैं कौन सी वाली फोर्स को पॉजिटिव मानूं और कौन सी वाली को नेगेटिव मानूं? आप में से कोई एक ओपिनियन बताइए, एनीबॉडी, विच डायरेक्शन शुड आई टेक एज पॉजिटिव एंड विच शुड आई टेक एज नेगेटिव? डाउनवर्ड एज नेगेटिव एंड अपवर्ड एज पॉजिटिव, ये तो अपन जनरली मानते ही हैं कि भाई अगर आप एक टू डायमेंशनल प्लेन लें तो राइट साइड इज पॉजिटिव, अप साइड इज पॉजिटिव, डाउन साइड इज नेगेटिव एंड लेफ्ट साइड इज नेगेटिव, ये अपन मानते हैं। लेकिन अब से आप अपनी साइन कन्वेंशंस के लिए एक छोटा सा नया तरीका सीख लें, और ये तरीका जो मैं अब आपको बता रहा हूं इसको बिल्कुल इसी तरीके से फॉलो करें ताकि आप कहीं पर भी मिस्टेक ना करें। नाउ व्हाट इज दैट टेक्निक? सबसे पहले तो आप अपने रैंडम पोजीशन को वापस से विजिट कीजिए। ये देखो, ये आपकी रैंडम पोजीशन थी, ठीक है? इस रैंडम पोजीशन में मेरे को ये बताओ, आपने ये माना कि इस मीन पोजीशन से आपका मास वाई डिस्प्लेसमेंट नीचे है, तो आपने मीन पोजीशन को एक तरह से ओरिजिन मान लिया और ये बोला कि ओरिजिन से नीचे है वाई। सो इन विच डायरेक्शन आर यू मेजरिंग योर डिस्प्लेसमेंट फ्रॉम द मीन पोजिशन? डाउनवर्ड डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट मेजर हो रही है कि अपवर्ड डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट मेजर हो रही है? डाउनवर्ड डायरेक्शन में डिस्प्लेसमेंट मेजर हो रही है। चलो इसको थोड़ा और क्लियर करने के लिए, अच्छा यहां पे पहले मैं फिनिश कर लूं इस बात को कि नाउ सिंस द डिस्प्लेसमेंट मेजरमेंट इनिशियली इज टेकन डाउनवर्ड्स, सो the downward direction must be selected as the positive direction for all treatments of vectors. Vectors bolne ka matlab hai force ho sakti hai, acceleration ho sakta hai, velocity ho sakti hai aur displacement khud ho sakta hai. Kyun?
क्योंकि आपकी रैंडम पोजीशन में y का जो मेजरमेंट आपने स्टार्ट किया है अननोइंगली, वो ओरिजिन से नीचे को बोला कि y डिस्प्लेसमेंट नीचे को है, तो अब आप सारी पोजीशंस नीचे को पॉजिटिव और सारी पोजीशंस ऊपर को नेगेटिव मानेंगे। सपोज मेरी रैंडमली कैप्चर की हुई पिक्चर ये होती, अभी क्या हो रहा है, मेरी मास जो है ये ऊपर नीचे दोनों चल रही थी, तो जब मैंने फोटो खींचा तो उस टाइम पे मैंने ये पाया था कि मेरा मास जो है वो मीन पोजीशन से, ये देखो ये मीन पोजीशन है, मीन पोजीशन से y डिस्प्लेसमेंट ऊपर को है, तो अगर मेरी फोटो ये होती तो मैं अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव मानता और डाउनवर्ड डायरेक्शन को नेगेटिव मानता। इसके बारे में डिटेल में अपन और डिस्कस कर सकते हैं, हो सकता है कुछ लोगों के मन में कुछ क्वेश्चंस भी आ रहे हो कि भाई ऐसा क्यों, ठीक है, तो इससे रिलेशन में मैं अभी तो सिर्फ इतना कहूंगा कि अगर आपने ऐसा नहीं किया तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा चांस जरूर बनेगा कि आप एक डायरेक्शनल वेक्टर की मिस्टेक करें, ये मेरा पर्सनल एक्सपीरियंस है, तो इसीलिए मैं आपको ये तरीका सिखा रहा हूं। फर्स्ट यू हैव टू सी द डायरेक्शन ऑफ डिस्प्लेसमेंट That is selected in your random position. आपके द्वारा ली गई random position में y displacement ऊपर को है कि नीचे को है, mean position से ये check करो, और उसके बाद जिस direction में y आपने लिया है उसी direction को positive fix कर लो। तो हमारे केस में अभी फिलहाल हमने y को mean position से नीचे को नापा था, तो downward direction becomes positive in your case. अब अपन अपने वापस से free body diagram पे आते हैं। अब अपन को दो फोर्सेस को ऐड करना है। अब आप मेरे को अप्रोप्रिएटली इसकी इक्वेशन बता दो, मास इनटू एक्सेलरेशन इक्वल टू, कैसे लिखूं बताइए, सर एम जी माइनस हो जाएगा के डेल प्लस वा। ये सही लिखा है क्या बता दो, Is this right or wrong? दो फोर्सेस हैं, F1 है और F2 है, ठीक है। मेरे को न्यूटन का सिद्धांत तो सिर्फ इतना कहता है कि आपके पास में जितनी भी फोर्सेस है ना उन सबको ऐड कर दो। So all I have to do is MA is equal to F1 plus F2 with their appropriate sign. अब आपको पता है कि डाउनवर्ड फोर्सेस जो हैं, वेक्टर्स जो हैं, उनको पॉजिटिव लेना है, तो F1 तो हो गया पॉजिटिव mg, ठीक है, तो इसके जगह तो मैं लिख देता हूं प्लस mg, और इसमें ऐड करना चाहता हूं मैं F2 को, F2 जो है वो अपवर्ड वेक्टर है तो वो नेगेटिव हो गया, तो मैं ऐड करूंगा माइनस ऑफ k डेल्टा प्लस y को, तो इवेंचुअली मेरा न्यूटन्स लॉ का स्टेटमेंट हो गया मास इनटू एक्सेलरेशन इज इक्वल टू mg माइनस के डेल्टा प्लस वाई। इज दिस क्लियर और नॉट, बताइए ताकि अपन आगे चलें। यस सर। ठीक है, अब इसको मैं एक्सपेंड कर लेता हूं, देखते हैं अपन कहां तक जा रहे हैं इन चीजों को लेके। मास इनटू एक्सेलरेशन इज इक्वल टू एम जी माइनस के डेल्टा माइनस के वाई, ठीक है, एक्सपेंड कर दिया। नाउ गो बैक एंड कंसिडर द इक्विलिब्रियम पोजिशन। इक्विलिब्रियम पोजीशन पे, इस पोजीशन पे आप लोगों को एक चीज ऑलरेडी पता है कि अगर इक्विलिब्रियम पोजीशन की फोर्स एनालिसिस की जाए तो ऊपर को तो फोर्स लग रही है के डेल्टा, नीचे को फोर्स लग रही है mg, और चूंकि ये इक्विलिब्रियम पोजीशन है तो इसका मतलब मास चल नहीं रहा, और अगर नहीं चल रहा और दो फोर्सेस ऑपोजिट्स में बैठी हुई हैं तो साफ सी बात है कि mg must be equal to k delta in magnitude, ठीक है? तो ये जो रिजल्ट है, इस रिजल्ट को अपन अपने न्यूटन्स लॉ में लेके आते हैं। इसमें अगर मैं mg is equal to k delta को अप्लाई करूं तो मेरा mg और माइनस k delta कैंसिल हो जाएंगे, सो आई एम लेफ्ट विथ मास इनटू एक्सेलरेशन इज इक्वल टू माइनस के वाई। Taking ky to the left hand side, I get mass into acceleration plus ky equal to zero. ठीक है?
मैंने कहा कि न्यूटन का सेकेंड लॉ लगाया तो ये इक्वेशन निकल के आई, ठीक है। और आपको पैम्फलेट में मैंने ये एक प्रॉमिस किया था, डेवलप द डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ वाइब्रेटिंग और ऑसिलेटिंग सिस्टम यूजिंग एनी ऑफ द फॉलोइंग टेक्निक्स। तो आपने न्यूटन का सेकेंड मोशन का जो लॉ लगाया है उससे आपको एक डिफरेंशियल इक्वेशन मिलनी चाहिए थी, लेकिन ये क्या मिला आपको, एम ए प्लस के वाई इक्वल टू जीरो। इज दिस अ डिफरेंशियल इक्वेशन और इज दिस नॉट अ डिफरेंशियल इक्वेशन, आप बताओ। है सर। अगर है तो कैसे है, जरा इसमें डिफरेंशियल वाली चीजें जरा उजागर करो आप। सर ए को लिख देंगे डी टू वाई बाय। यस भाई, अगर y आपका डिस्प्लेसमेंट है और a एक्सेलरेशन है तो इसमें कोई शक ही नहीं है कि a मस्ट बी इक्वल टू डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर। अब ये चीज इसमें इंट्रोड्यूस कर दो, अब आपको डिफरेंशियल इक्वेशन दिखने लग जाएगी। तो बेसिकली आप डिफरेंशियल इक्वेशन ही बना रहे थे। सो m डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर प्लस के वाई इक्वल टू जीरो, दिस इज द डिफरेंशियल इक्वेशन ऑफ मोशन फॉर स्प्रिंग मास सिस्टम। कहानी खत्म। लेकिन आपको क्या कहा था, आपको तो यह कहा था कि इसके ऑसिलेशन की ओमेगा एन मिलेगी हमें डिफरेंशियल इक्वेशन निकालने से। अब इसमें ओमेगा एन हम कहां से लाएंगे? नाउ वी कम टू द नेक्स्ट स्टेप ऑफ आवर प्रोसीजर, कंपेयर द डिफरेंशियल इक्वेशन। कौन सी डिफरेंशियल इक्वेशन? जो आपको अभी अभी मिली है, ये डिफरेंशियल इक्वेशन को कंपेयर करेंगे किससे? विथ द स्टैंडर्ड SHM, स्टैंडर्ड सिंपल हार्मोनिक मोशन की डिफरेंशियल इक्वेशन। किसी को याद है क्या? ये मैं कम से कम 4-5 बार तो पिछली बार रिपीट कर चुका हूं। वाई मेरा वेरिएबल है, वाई वेरिएबल में सिंपल हार्मोनिक मोशन की स्टैंडर्ड डिफरेंशियल इक्वेशन क्या है, कोई बता सकता है क्या? यस सर। यही है। यस सर। एक्स में बनाना हो तो इसमें वाई की जगह एक्स रख देना, यही सेम चीज है। तो अब आप इन दोनों को कंपेयर करें, इस इक्वेशन को और इस इक्वेशन को कंपेयर करें। तो मैं ये देख रहा हूं कि भाई स्टैंडर्ड वाले डिफरेंशियल इक्वेशन में डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर से कुछ चीज मल्टीप्लाई तो नहीं हो रही है, लेकिन इस वाले में एक m मल्टीप्लाई हो रहा है। तो अपन सबसे पहले तो क्या करेंगे, आप अपनी ओरिजिनल इक्वेशन में वापस जाइए और इस इक्वेशन में पूरे इक्वेशन को m से डिवाइड कर दीजिए। वाई आर यू डूइंग दिस? बिकॉज फॉर कंपेरिजन यू वॉन्ट दिस डी टू वाई बाई डी टी स्क्वायर क्वांटिटी टू स्टैंड अलोन, इसके साथ में कोई चीज मल्टीप्लाई नहीं होनी चाहिए। तो मेरा सिंपल सा एक सॉल्यूशन है, डिवाइड दिस होल इक्वेशन बाय m। तो इधर नीचे m से डिवाइड कर दिया, k के नीचे m रख दिया, 0 के नीचे m रख दिया, क्या बन जाएगा जरा बताइए? व्हाट इज द इक्वेशन नाउ? d2y / dt² + ky / m = 0। अब ये हो गई। अब मैं एक एक टर्म को कंपेयर करता हूं। डी टू वाई बाय डी टी स्क्वायर है क्या? है। वाई है क्या? है। यहां पर प्लस साइन है क्या? है। राइट साइड में जीरो है क्या? बिल्कुल है। सारी चीजें चेकआउट होती है। तो नाउ बाय कंपैरिजन टेल मी व्हाट इज द वैल्यू ऑफ ओमेगा एन। रूट के बाय है। वेरी गुड। अब बाकी चीजें सारी बिल्कुल एग्जैक्टली सेम है, तो आपको ओमेगा एन स्क्वायर इक्वल टू के बाय एम दिख रही है। सिंस बाय कंपैरिजन वी कम टू द कंक्लूजन दैट ओमेगा एन स्क्वायर मस्ट बी इक्वल टू के बाय एम, देयरफॉर द रिक्वायर्ड वैल्यू ऑफ ओमेगा एन इज इक्वल टू अंडर रूट ऑफ के बाय एम। दिस इज योर आंसर। यही चीज कर रहे थे अपन, ठीक है। अब नेक्स्ट है क्वेश्चन।
फाइंड ओमेगा एन ऑफ सिंपल पेंडुलम. Using Newton's second law. सिंपल पेंडुलम का फिगर बना देता हूं. ये मेन पोजीशन है. सिंपल पेंडुलम टू एंड फ्रो मोशन करती है, तो इसकी एक रैंडम पोजीशन पे फोटो खींचनी पड़ेगी. स्टेप नंबर वन, वापस से सारे स्टेप्स वही रिपीट होंगे. ठीक है, अपने को ओमेगा एन पता करना है. तो मैंने एक ऐसी पोजीशन पे इसकी फोटो खींची जब पेंडुलम का बॉल अपनी मेन पोजीशन से थीटा एंगल दूर था. अब ये जो एग्जांपल है ये रोटेशन का है. ये रोटेशन का एग्जांपल क्यों है? क्योंकि इसके अंदर जो वेरिएबल है वो थीटा है, ना तो एक्स है ना वाई है. तो अब आपको न्यूटन सेकेंड लॉ का एप्लीकेशन इन रोटेशन देखने को मिलेगा इस एग्जाम्पल के थ्रू. ठीक है, तो आपने कहा कि ये तो मेरी बॉल है और ये अभी इस पर्टिकुलर सिचुएशन में थीटा एंगल से काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में दूर है. अब ये बताओ डिस्प्लेसमेंट वेरिएबल कौन सा है आपका रोटेशन में? रोटेशनल डिस्प्लेसमेंट वेरिएबल थीटा हुआ. ठीक है, वेलोसिटी की अगर बात कहें तो डी थीटा बाय डी टी हो जाएगा, जिसको आप ओमेगा भी कहते हैं. और अगर एक्सेलरेशन की बात करें तो ये हो जाएगा डी टू थीटा अपॉन डी टी स्क्वायर, जिसको आप अल्फा भी कहते हैं. अब सारी एंगुलर टर्म्स में चल रही है. ठीक है, तो डिस्प्लेसमेंट क्या है? थीटा इन रेडियंस. डिस्प्लेसमेंट आपने कौन से डायरेक्शन में मेजर किया है अपनी रैंडम पोजीशन पे? विच डायरेक्शन इज द पॉजिटिव डायरेक्शन फॉर थीटा? काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन और क्लॉकवाइज डायरेक्शन, आप बताइए. ये मेन पोजीशन है. काउंटर क्लॉकवाइज. इट इज इन द काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन. मेन पोजीशन से मेजर होती है सारी चीजें. तो आपने देखा कि जो थीटा है वो मीन से यों मेजर होगी, विच इज द काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन. सो नाउ यू डिक्लेयर ऑल काउंटर क्लॉकवाइज एंटिटीज टू बी पॉजिटिव एंड ऑल क्लॉकवाइज एंटिटीज टू बी नेगेटिव. देखो भाई, अब ये लीनियर मोशन नहीं है ना. लीनियर मोशन में तो अप मोशन को और डाउन मोशन को प्लस माइनस कह सकते हो, लेफ्ट मोशन को या राइट मोशन को प्लस माइनस कह सकते हो. लेकिन रोटेशन जब आएगी तो प्लस माइनस का डिक्लेरेशन लेफ्ट राइट के लिए नहीं होगा, क्लॉकवाइज या काउंटर क्लॉकवाइज के लिए होगा. ठीक है, तो अपन ने यह पता किया कि भाई हमने जो फोटो खींची थी या रैंडम पोजीशन ली थी उसमें हमने काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थीटा मेजर किया है. तो अब से जितनी भी रोटेशनल क्वांटिटीज आपकी काउंटर क्लॉकवाइज होगी उनको तो पॉजिटिव लेंगे, और जितनी भी रोटेशनल क्वांटिटीज क्लॉकवाइज होंगी उनको तो नेगेटिव लेंगे. ठीक है, नाउ व्हाट इज द नेक्स्ट पार्ट? यू ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम. ठीक है, फ्री बॉडी डायग्राम में क्या लगेगा? ये आपका बॉल आ गया. बॉल पे mg नीचे को एक्ट कर रहा है. लेट अस से दैट द मास ऑफ द बॉल इज m, तो mg नीचे को एक्ट कर रहा है. और एक ये टेंशन आपकी एक्ट कर रही है थ्रेड की, टी, जो कि बॉल को अपने ओ पॉइंट से पकड़े रख रखी है. दिस इज द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ द बॉल. ठीक है, फर्स्ट स्टेप था रैंडम पोजीशन लीजिए. रैंडम पोजीशन ले ली और डिक्लेयर करिए कि कौन सा डायरेक्शन पॉजिटिव है कौन सा नेगेटिव है, वो भी हो गया. सेकेंड स्टेप था ड्रॉ द फ्री बॉडी डायग्राम ऑफ योर मास, ये भी बन गया. थर्ड स्टेप क्या था? अप्लाई न्यूटन्स लॉ. अब न्यूटन्स लॉ इसमें कैसे लगेगा? क्योंकि ये रोटेशन का केस है तो आपका न्यूटन्स लॉ मास इनटू एक्सेलरेशन इज इक्वल टू समेशन एफ नहीं यूज होगा. क्या यूज होगा? रोटेशन वाला
फॉर्मूला न्यूटन के सेकेंड लॉ का यूज होगा, मास की जगह आ जाएगा मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ए की जगह आ जाएगा एक्सेलरेशन, एंगुलर एक्सेलरेशन अल्फा, इक्वल टू समेशन ऑफ फोर्सेस की जगह आ जाएगा समेशन ऑफ टॉर्क्स, या फिर समेशन ऑफ मोमेंट्स। अब इसमें कॉम्प्लेक्सिटी यहां पे बढ़ जाती है कि मोमेंट या मोमेंट ऑफ इनर्शिया, ये सारी चीजें जो होती है ये किसी पॉइंट के अबाउट नापी जाती है। सो यू हैव टू टेक अ रेफरेंस पॉइंट अबाउट विच यू विल मेजर द मोमेंट्स, यू विल मेजर द एंगुलर एक्सेलरेशन, यू विल मेजर द मोमेंट ऑफ इनर्शिया आई, ऑल दीज थिंग्स। ये सारी चीजें नापने के लिए आपको एक रेफरेंस पॉइंट चाहिए। तो ओरिजिनल फिगर पे आइए और आप अपना लॉजिक यूज करके बताइए ऐसा कौन सा पॉइंट अपन इस पेंडुलम के लिए चूज करें जिसके अबाउट ये सारी रोटेशनल क्वांटिटीज मेजर हों। कौन सा पॉइंट लेना पसंद करोगे? वुडंट दिस सस्पेंशन पॉइंट ओ बी द मोस्ट कन्वीनियंट, क्योंकि इसी के अबाउट रोटेशन हो रहा है पूरे मास का, पेंडुलम का। ठीक है, कोई बोले कुछ बताइए, वरना मेरे को लग रहा है कि किसी को कुछ समझ में नहीं आया। यस सर। बात यह है, न्यूटन्स लॉ लगाना चाहता हूं जो कि ऐसे लगेगी, और उसको देखते ही मुझे पता लग गया कि ये जो आई है ये किसी पॉइंट के अबाउट निकलती है, ऐसे हवा में नहीं निकलती, तो इसके लिए मुझे एक पॉइंट स्पेसिफाई करना पड़ेगा। उसी तरीके से ये जो मोमेंट्स निकालूंगा मैं, मोमेंट भी हमेशा किसी पॉइंट के अबाउट ही होता है। देखो मोमेंट के आपको थोड़ा सा रिविजन कराता हूं, मोमेंट कैसे निकालते हैं। आपको बोला गया कि एक फोर्स है 2 न्यूटन, ठीक है, फाइंड द मोमेंट ऑफ दिस फोर्स अबाउट अ पॉइंट ओ। एक पॉइंट दे दिया और इस पॉइंट के अबाउट इसका मोमेंट निकालने को कहा, तो क्या करोगे आप, इस पॉइंट से इस वेक्टर पे एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करोगे और बोलोगे कि भाई इसका डिस्टेंस निकालो कितना है। सो यू से लेट अस से द डिस्टेंस इज 1 मीटर, ठीक है, 1 मीटर इज द परपेंडिकुलर डिस्टेंस ऑफ योर रेफरेंस पॉइंट फ्रॉम द वेक्टर। सो नाउ द मोमेंट ऑफ दिस फोर्स 2 न्यूटन अबाउट पॉइंट ओ, तो एम के नीचे सफिक्स ओ लगा दिया जिससे कि यह पता लग गया कि मैं मोमेंट ओ पॉइंट के अबाउट निकाल रहा हूं, ठीक है, ये कितना आएगा 2 × 1। क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? थोड़ी याद आई चीजें, मोमेंट्स कैसे निकालते हैं अपन, मैकेनिक्स में पढ़ा होगा आपने। ओके, अब मेरे को ये भी बताओ कि ये जो मोमेंट है इसको मैं पॉजिटिव मानूं या नेगेटिव मानूं? ये 2 न्यूटन मीटर पॉजिटिव मोमेंट है या नेगेटिव मोमेंट है आपके साइन कन्वेंशन के हिसाब से? आपका साइन कन्वेंशन अभी ये कहता है फिलहाल कि पॉजिटिव मोमेंट आप उसको लेंगे जो काउंटर क्लॉकवाइज है, और नेगेटिव मोमेंट आप उसको मानेंगे जो क्लॉकवाइज है। और ये इसलिए आपने निर्धारित किया क्योंकि आपकी इनिशियल डिस्प्लेसमेंट जो आपके रैंडम फिगर में थीटा काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नापी गई थी, तो काउंटर क्लॉकवाइज को पॉजिटिव फिक्स कर दिया। और इसी मामले में मैं आपको एक बार ये भी बता देना चाहूंगा कि अगर आपने अपना फिगर ऐसा बनाया होता और ये कहते कि अभी ये मेरा रैंडम फिगर है, तो इसका मतलब है कि मेन पोजीशन से आप काउंटर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में नहीं, क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थीटा को मेजर कर रहे हैं, तो उस केस में आपका साइन कन्वेंशन उल्टा हो जाता। उस केस में काउंटर क्लॉकवाइज क्वांटिटीज वुड हैव बीन ट्रीटेड एज नेगेटिव एंड क्लॉकवाइज क्वांटिटीज वुड हैव बीन ट्रीटेड एज पॉजिटिव, अगर आपने ये रैंडम फिगर लिया होता तो। लेकिन आप अपना एनालिसिस इस फिगर से कर रहे हैं तो इस फिगर के लिए ये एजम्पशन चलेगा, अगर ये फिगर होता तो ये एजम्पशन चलता। ये चीज आपको अगर क्लियर हो गई है तो आपको कभी भी साइन के बारे में कंफ्यूजन नहीं होगा कि भाई कौन से साइन, कौन सी डायरेक्शन को पॉजिटिव माना जा रहा है, कौन सी को नेगेटिव माना जा रहा है। ठीक है, अभी तो फिलहाल आप ये बताइए अपना साइन कन्वेंशन ये फिक्स हो चुका है क्लॉकवाइज नेगेटिव एंड एंटी क्लॉकवाइज पॉजिटिव।
मैं ये जानना चाहता हूँ ये जो मोमेंट है ये प्लस है कि माइनस है, बताइए भाई, कोई तो बताइए। ये आपके इंजीनियरिंग मैकेनिक्स से सवाल पूछ रहा हूँ मैं, जो कि आप पढ़ के आए हो। सर माइनस, ये नेगेटिव है बिकॉज दिस मोमेंट इज अ क्लॉकवाइज मोमेंट। अब मैं उन स्टूडेंट्स के बेनिफिट के लिए जिनको आज भी शायद इस बात से कंफ्यूजन हो कि यार मोमेंट को क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है, ये कैसे पता किया जाता है, उसके लिए आप ये मान लेना कि ओ पॉइंट से ये जो आपने परपेंडिकुलर ड्रॉप किया है उस पर एक इमेजिनरी व्हील अज्यूम कर लो विथ द सेंटर एट ओ। ठीक है, अब इस इमेजिनरी व्हील का सेंटर ओ है। अब आप मेरे को ये सोच करके थोड़ा सा इमेजिन करके बताओ कि अगर मैं एक ऐसी फोर्स इस व्हील के टॉप पॉइंट से आगे को पुश करूं तो ये व्हील किस दिशा में घूमेगा, क्लॉकवाइज या एंटी क्लॉकवाइज? क्लॉक, ये क्लॉकवाइज दिशा में घूमेगा, है ना? और चूंकि ये क्लॉकवाइज दिशा में आपका इमेजिनरी व्हील घूमेगा तो इस कारण से इस ओ पॉइंट के अबाउट ये जो मोमेंट है इसका मोमेंट क्लॉकवाइज होगा। अब मैं जल्दी से आपकी थोड़ी सी प्रैक्टिस करवाता हूं, आज अपने पास टाइम है नहीं कि पूरा डेरिवेशन कर पाते, अगली क्लास में करेंगे। ये फोर्स, ये पॉइंट, इसका मोमेंट की वैल्यू मैं नहीं जानना चाहता। ओ पॉइंट यहां पर है और ये फोर्स वेक्टर यहां से गुजर रहा है, ठीक है, इसका मोमेंट मेरे को बताओ क्लॉकवाइज है कि एंटी क्लॉकवाइज है? एंटी। इसका मोमेंट एंटी क्लॉकवाइज है, ये अपन ने कैसे पता किया? इसका ट्रिक मैंने आपको बता दिया है, इससे एक परपेंडिकुलर ड्रॉप करेंगे और इस परपेंडिकुलर से पास होता हुआ एक इमेजिनरी सर्कल या व्हील इमेजिन करेंगे अपने माइंड में। और अब आप ये सोचेंगे कि अगर ऐसी इमेजिनरी व्हील को ऐसे मैं पुश करूं पेरिफेरी से इस वेक्टर के थ्रू तो ये व्हील किस दिशा में घूमेगा? ये एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमेगा। तो इस कारण से अगर पॉइंट यहां है और वेक्टर यहां जा रहा है तो इनका जो मोमेंट बनेगा दैट विल बी एंटी क्लॉकवाइज। ठीक है, तो अब अपन ने मोमेंट्स के बारे में जानकारी हासिल कर ली है और अब अपन इस इक्वेशन को नेक्स्ट क्लास में अप्लाई करके सॉल्व करेंगे। लेट मी टेक योर अटेंडेंस नाउ।